बेहतर रहेगा। और दोस्तों आपको अपनी शटरिंग को समय समय पर चेक करना है। जिस दिन आपकी स्लैब की कास्टिंग हो रही है या फिर कंक्रीट कास्ट की जा रही है आपकी शटरिंग में, उस दिन आपको जो है वो कंक्रीट को कास्ट करते समय आपको ध्यान रखना है कि आपकी सारी सपोर्ट जो है, बल्लियाँ जो हैं, प्रोप्स जो हैं, वो अपनी जगह पर ठीक हैं या नहीं। तो समय समय पर जो है वो आप चेक करते रहें, किसी प्रकार की कोई सपोर्ट, कोई बल्ली, कोई प्रोप जो है वो अपनी जगह से हिली तो नहीं है। अगर ऐसा है तो आप उसे समय पर ठीक करें, नहीं तो आपकी शटरिंग में, आपके स्लैब में डिफ्लेक्शन आ सकती है, जिसकी वजह से जो है वो आपकी